नाज़रीन करामी, इस वीडियो में आप देख सकते हो कि अल्लाह अकबर। नाज़रीन करामी, इस वीडियो में देख सकते हो कि इंडिया ने जो है पानी छोड़ दिया था, जिसकी वजह से दरिया चनाब की जो पुल थी वो टूट चुकी है और पानी जो है तेज़ी से जो है बलूचिस्तान की तरफ आ रहा था। बीच में जो है मेरा एक दोस्त जो है पानी में फंस चुका है। नाज़रीन करामी, इसलिए दुआ करें, जानिए हमारे लिए दुआ करें कि अल्लाह हमको सलामत रखे और कमेंट सेक्शन में आमीन लिखकर, अगर आप सच्चे मुसलमान हैं, अगर आप अल्लाह से प्यार करते तो हमारे दुआ करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।